हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। तो यार मैं मोटो व्लॉगिंग नहीं दिखा पाया क्योंकि इसे यार घर से काफ़ी दूर है जो सर्विस सेंटर है, सर्विस स्टेशन है। और अभी अपन है सेलेक्ट बजाज में। तो अभी अपनी बाइक है वो रैंप में लग चुकी है। तो इसका जो डिस्प्ले का जो पीछे जो सेंसर रहता है, जो ABS सेंसर, उसमें थोड़ा सा क्रैक आ गया है और एक नट भी फंसा है। तो वो सब अभी सही होता है। तो आपको इंस्टॉलेशन दिखाते हैं और क्या प्रॉब्लम हुई थी वो भी लास्ट में वीडियो को बताएंगे पूरी प्रॉब्लम। तो बने रहिए वीडियो में। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए। चलते हैं आपको आगे, कंटिन्यू रहेगी वीडियो में। जो टायर है वो निकल चुका है। भैया एक सेकंड रुकना। तो प्रॉब्लम क्या है गाइस, जो ये नट है ना, ये एक नट टूट के इधर ही फंसा हुआ है और ये अपना इधर से बैंड हो चुका है, अपना जो ABS चैनल है, जो सेंसर है। तो ये भैया अभी इसको ठीक करेंगे। और तो कुछ ऐसा लुक हो रखा है अपनी बाइक का जब उसका टायर निकल चुका है। तो यार तो ये है अपना जो चैनल ABS सेंसर। तो ये इधर से क्रैक हो चुका है, ये देखो ये क्रैक हो गया है। ये देखो कोशिश तो कर रहा है कोई नहीं खुलना, कोशिश कर रहा है किसी नहीं खुलेगा ना, लिक्विड लगा रहता है। वेल्डर क्या पहुँचा दूँ? दो टूटे हैं क्या? एक टूटे। तो ये बोल्ट फंसा है ये। तो अभी ये निकलेगा बेल्डिंग से। क्या होगा, रनिंग पार्ट में वाइब्रेशन से बोल्ट खुलेंगे नहीं, है ना। तो देखो ना गाइस, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, ये आप लोग ध्यान रखना कभी भी आप टाइट कराओ बोल्ट, खासकर ऐसी जगह का जो मूवमेंट वर्किंग प्लेस हो। बस थोड़ा देर और ये अपना पूरा कंप्लीट हो जाएगा और फिर अपनी गाड़ी रेडी हो जाएगी। पैड भी देख पा रहे हैं कैसे, अगर ख़राब होंगे तो ये भी बस रिप्लेस। आगे वाला भी देख लेना, अगर ख़राब रहेगा तो रिप्लेस करेंगे, सही रहेगा तो वॉश करेंगे। तो ये जो पार्ट है ना, ये देखो, ये बोल्ट फंसा था इसमें, ये दिख रहा होगा आपको, ये पूरा बोल्ट फंस के। हालांकि मेरे को लग नहीं रहा है कि इसमें कुछ ज़्यादा नुकसान है, झेल लेगा भी है। ये अपना पूरा कैलिपर है। हालांकि एवरीथिंग इज़ फाइन, नो डाउट एवरीथिंग इज़ फाइन। अभी बताएंगे वो क्या प्रॉब्लम है इसमें। वैसे मेरे को तो नहीं लगता कोई प्रॉब्लम हो सकता है, बट इसका भी पूरा अपना हो चुका है कंप्लीट। अभी इस पर प्लेट लगेंगी, जो प्लेट ला रहे हैं अभी, उसका भी मैं आपको एक प्राइस बताता हूँ, कितना प्राइस है क्या है सबको। तो ये है अपना जो ABS सेंसर चैनल है, जो चेंज मतलब रिंग बोलते हैं इसको, सेंसर प्लेट। तो ये इधर लगेगा ऐसा। तो इसका प्राइस मैं आपको एक बार ही बता देता हूँ। तो इसका प्राइस है दैट इज़ 78 रुपीज़, जिसके लिए मेरे को एक हफ्ता रुकना पड़ा क्योंकि इसे वेटिंग में था। एंड ये पहले का प्लेट है, ये अभी का, ये देखो आप। ये प्लेट है, सेंसर प्लेट। तो ये ख़राब हो चुका था, एक बार दिखाता हूँ मैं आपको, पहले भी दिखा सकता हूँ। ये देखिए, ये डैमेज हो गया इधर। तो सेंसर बिल्कुल वर्क ही नहीं कर रहा था। तो अभी अपन नहीं डाल रहे हैं। अभी अपन ने किट डाली ना, ये ओरिंग, ये क्या है? अच्छा,
पैड भी चेंज करा रहे हैं जिसका कॉस्ट है अराउंड 260 रुपीज़। और सही है, बहुत हैवी है। पुराने वाले और नए वाले दिखाना दो में, क्वालिटी बता दे रहा हूँ। वाला भी दिखाओ ना खुल के, नहीं ये वाला नया वाला। तो आप देखो, इसको देखो और इसको देखो, ये अंतर है भाई, बहुत अंतर है यार। बहुत ही ज़्यादा अंतर है यार। 60% बताए। अरे नहीं डाल दो भैया। तो भाई अब कर क्या रहे हैं, थोड़ा सा फ्रूट निकालेंगे, जो मतलब इसका जो ऑयल रहता है कि जो ब्रेकिंग है, एयर रहती है ना जो, तो वो एयर निकल जाती है तो ब्रेकिंग थोड़ा अच्छी हो जाती है। तो भाई जो अपनी बाइक का मतलब जो पीछे का हिस्सा था जो ख़राब था, डिस्क ब्रेक का जो सेंसर प्लेट था, ABS सेंसर प्लेट, तो वो हो गया रिप्लेस। तो टोटल जो कॉस्टिंग की बात करें तो अराउंड 980 रुपीज़ का टोटल कॉस्ट पड़ा है। जो सेंसर प्लेट है वो है 79 की, प्लस डिस्क पैड है 260 के। इसमें कुछ किट लगी है, रबड़ किट जो भी है मेरे को नहीं पता, वो आया है 56 का। एंड वॉशिंग तो कॉम्प्लीमेंट्री थी, इनने वॉशिंग का कोई पैसा नहीं लिया है। काम बहुत अच्छा है। सेलेक्ट जो सर्विस सेंटर है सेलेक्ट बजाज का। तो इसी के साथ वीडियो करते हैं एंड होप आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं इसी किसी अच्छी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, स्टे ट्यून्ड, जय हिंद, वंदे मातरम। Invincible.